Subscribe to ATMT channel Amazing Techno Master G and press the bell icon for getting new updates of our videos. So what's up guys, welcome back to ATMT channel. आपने सबसे पहले तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, इससे कि आप देख सकते हैं मेरा वीडियो सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में कॉलर माइक की अनबॉक्सिंग करके मैं आज आपको बताऊंगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो इस वीडियो को लाइक कर लीजिए, हमारे वीडियोस को भी लाइक कर लीजिए जो भी आप देखेंगे। सो गाइस, जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर लीजिए और फ्रेंड्स कमेंट कर लीजिए आपको कैसे लगेगा ये वीडियो। सो फ्रेंड्स ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते। सो गाइस, सबसे पहले तो थैंक यू फॉर 500 सब्सक्राइबर्स। जैसे कि आप देख सकते हैं हमने प्ले बटन बना चुका है। सो फ्रेंड्स, जल्दी हमें सिल्वर और गोल्ड प्ले बटन भी मिल जाएगा। सो गाइस, अभी तो फिलहाल हम इस कॉलर माइक की अनबॉक्सिंग करते हैं। सो गाइस, आई एम फैशन फिरदौस एंड यू आर वाचिंग एटीएमजी। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, बेसिकली ये है हमारा कॉलर माइक जो कि अभी ही आया है एक्सप्रेस बीच से। सो गाइस, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं कुछ डिटेल्स। सो गाइस, चलिए इसे ओपन करते हैं। ये थोड़ा ओपन कर चुके थे हमने। सो फ्रेंड्स, ये ओपन हो चुका है। यहाँ पे कुछ ऐसा बबल जैसा आता है और अपने साइड में यहाँ पे कुछ डिटेल्स लिखी हुई दिख रही है आपको, कुछ डिटेल्स लिखी हुई है ऑर्डर की। और ये है हमारा कॉलर माइक। सो कुछ इसमें तो बबल लगे हुए हैं। ये सेफ है, इससे हमारा प्रोडक्ट सेफ रहता है, इसके लिए इसे लगाते हैं। सो कुछ इसके अंदर ये आया है, इसे साइड में रख देते हैं। सो फ्रेंड्स, ये है हमारा कॉलर माइक जैसा कि आप देख सकते हैं। इसे चलिए ओपन करते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का है। सो फ्रेंड्स, जल्दी से ओपन करते हैं इसे। वाओ, जैसे कि आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का है। इसकी फोम भी बहुत ही बढ़िया है ना फ्रेंड्स। सो गाइस, चलिए इसे और खोल लेते हैं। यहाँ पे कुछ डिब्बे से ब्रांड। सो गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं ये हमारा ये बहुत ही लंबा है जो कि इस दिखेगा नहीं आपको। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी क्लिप की क्वालिटी भी बहुत ही बढ़िया है। जैसे आप देख सकते हैं ये बहुत ही बढ़िया है। ये कुछ इस तरह से भी हो सकता है। तो फिर इसके अंदर का फोम निकाल के कुछ देखते हैं, ये बहुत ही बढ़िया है। सो जैसे कि आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके का है। ऐसे वापस लगा देते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे लग चुका है। तो चलिए अब इसको मेरे कॉलर पे लगा के देखते हैं। सो फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हैं ये कॉलर माइक है। सो जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया आवाज़ आ रही होगी आपको। सो फ्रेंड्स, मैंने इसको टेस्ट करके भी देख चुका है। सो गाइस, ये बहुत ही बढ़िया आवाज़ आ रही है इसकी फ़िल्टर करके, जो कि फोम लगा है इससे ये आवाज़ फ़िल्टर हो रही है। सो फ्रेंड्स, ये हमारे चैनल का पहला अपडेट है, पहला प्रोडक्ट है जो हमने मेरे चैनल के लिए ख़रीदा है। सो फ्रेंड्स, इस चैनल को मैं भाई भी संभालता हूँ। सो गाइस, सबसे आपने जब चैनल सब्सक्राइब नहीं करा प्रेस कर लीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए, जिससे कि आप देख सकते हैं मेरी वीडियो सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, ये आज का वीडियो से लाइक करिए, शेयर करिए एंड सब्सक्राइब जरूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, ये था आज का वीडियो और आप देख रहे थे ATMG। सो गाइस, अगले वीडियो भी ज़रूर देखिएगा और थैंक यू फॉर